अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। उम्मीद है कि आपको कल का ब्लॉग पसंद आया होगा। आज नए ब्लॉग के साथ हम हाजिर हैं। और सुनाए सब ठीक है, खैरियत से है पाकिस्तान में। आज हम थोड़ा सा लेट हो गए थे तो इसलिए हमने क्या चलो अपने पाकिस्तान से मिले, रब्ता करें क्या हालात है क्या नहीं। आज के बैठे हम अल्लाह का नाम लेके। सर्दी बहुत ज़्यादा इधर मार्केट आ रही है। देखो सर्दी क्या करके रहेगी, थोड़ी सी आगे बस 2 महीने लगी सर्दी बस। इसका मौसम खुल जाएगा, गुलाबी मौसम हो जाएगा। ये देखिए जी, ये देखिए जी, ये स्मॉल साइज का सूट है। इसका स्मॉल मिडिल लार्ज 3 साइज़ है। इसका जो रेट है वो है 550 सर्दी का मुनासिब कीमत है। ये इसका डिज़ाइन देखो सारा कलर इसमें 2 है, रेड और ब्लू। एक ये वाइट कलर का पशम का है हुड वाला। ये है इसके साथ ट्राउज़र, ये इसकी शर्ट है। ये देखिए ये हुड वाला बना हुआ, अच्छा खूबसूरत पीस बना हुआ ऊन के साथ पशम का। और इसका रेट है 650 मुनासिब कीमत है। इसके कलर 3 होंगे, गोल्डन, ब्लू और ये जो कलर देख रहे हैं आप, एक जो ब्लैक कलर का है। ये देखें इसमें कलर 3 है। ये हाईलाइट पे बना हुआ है और इसमें पशम का है। इसमें ऊपर बटन भी लगे हुए। रेट इसका मुनासिब है। इसका भी 650 रुपये रेट है। कलर इसमें भी 3 का। एक ये गोल्डन कलर का है, ये भी माशाल्लाह अच्छा बिका, ट्रैक सूट की तरह बना हुआ। इसका भी रेट मुनासिब है। ये देखें ये इसका डिज़ाइनिंग देखें आप, ये इसका ट्राउज़र है। इसका कलर 3 है, ब्लू, मेहरून और ये गोल्डन। इसका रेट है 550 रुपये कम का, ये आपके लिए फुल डिस्काउंट के साथ। इसके अलावा आपको दिखाते हैं ये बच्चे का, देखें इसमें डॉल बनी हुई है बच्ची की। ये देखो जी, ये बच्ची का स्टाइल है हुड वाला। ये इसका ट्राउज़र है, ये है इसका ट्राउज़र। इसका रेट भी 500 रुपये है। फुल बारिश हो रही है इस टाइम, तो हम बारिश पे जा रहे हैं। इस टाइम रात का टाइम है और बारिश हो रही है। सीखो वाले पर रश लगा हुआ है और सीखो वाले के बाद रश, फुल बारिश हो रही है इस टाइम। बारिश के बीच में हम जा रहे हैं घर को। सबने अपने अपने आपको बैठा हुआ है सड़कों में, बारिश पड़ रही है, रोने पड़ रही है। ये देखो बारिश के दिन में बारिश पड़ रही है बहुत स्पीड से। ये देखो जी छतरी लगाई है खुली जगह पर, बारिश की बचत करी है। हाँ ये देखो साफ बारिश हो रही है। हमें जल्दी घर जाना है आपको। ये देखो जी साफ बारिश हो रही है। ओह ठीक है, पानी बारिश हो रही है, फुल बारिश। ये देखो ये देखो ये देखो साइड पर आ गए, बारिश तेज हो गई थोड़ी सी। सामने मेरे ऊपर जा रहे हैं, बारिश फिर बारिश हो रही है। सारे बारिश की वजह से सर्दियों की बारिश, आपको पता है सर्दी की बारिश कैसी होती है, फुल सर्दी वो बारिश। क्या बात ये देखिए सड़क के ऊपर सब सड़क पे बारिश। ये देखिए ये बारिश हो रही है। ये मुश्किल पर आ रहे हम मेट्रो ट्रेन का स्टाफ से जा रही पर फुल बारिश हो रही है।